वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज है संडे और संडे की मॉर्निंग राइड करने वाले हैं साथ साथ में। तो अपने यहाँ पे R15 है, इमरान भाई की ड्यूक खड़ी है, तो अपने भाई की BMW और एक पल्सर और खड़ी हुई है यहाँ पे। तो चलते हैं, संडे की राइड है तो WTP की साइड जाने का बोल रहे हैं। तो फिलहाल 4 बाइक है हमारे साथ और एक और अजमेर गेट आने वाली है। तो चलते हैं फटाफट से राइड पे। तो गाइस आ चुके हैं अपन बाइक के ऊपर और चलते हैं। पूरी रस राइड होने वाली है आज की में, तो आपको मज़ा आएगा शायद। शानदार राइड हो रही है चारों की चारों साथ में। तो ज़्यादा बाइकों में वैसे दिक्कत होती है, तो इसलिए हम 4-5 लोग ही जा रहे हैं। बाकी संडे को पूरा ग्रुप जा रहा था राइड करने के लिए, तो फिर हमने कैंसिल कर दिया वहाँ का। हाय हाय लड़की साइड देने का नाम ही नहीं ले रही है यार। यार बत्तियाँ वगैरह आ जाती है तो दिक्कत हो जाती है। रिएक्शन देखो पूरा। क्या जाने वाला है WTP वैसे, तो वहाँ पे जाके रील वगैरह शूट करेंगे। सीसी है 155 सीसी है। बाकी हेलमेट एकदम ढीला हो रहा है तो आंखों के आगे आ रहा है पूरा का पूरा। 310 सीसी है 155, बच्चा इसका गजब बेइज्जती है। KTM वाले के साथ करते आए हो। पुलिस जरूरी था इनका यहाँ पे होना, वो भी आज के दिन। कोई बात नहीं यार, ये तो खड़े रहेंगे, इनका काम ही खड़े रहने का है। गजब बेइज्जती है। तो गाइस पत्रिका गेट से चल रहे हैं हम लोग सारे के सारे यहाँ से। तो इधर कर ली रील वगैरह शूट हमने सारी की सारी। बाकी अभी यहाँ पे भीड़ हो गई ज़्यादा ही, तो निकलते हैं यहाँ से सारे के सारे। बाकी यार बाइक गंदी हो गई, वहाँ पे ऑफ रोडिंग में की थी पूरी की पूरी। पूरा सीन मर गया इधर की साइड। निकलो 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 निकलो, आ जाओ इन पे बार से आ जाओ। भाई रेस करते करते रुक गए। गाइस निकलते हैं WTP से अपन सारे लोग यहाँ पे। कोई सीन वीन हो रहा है पुलिस वगैरह का, तो अपन चला रहे हैं अपने BMW। फर्स्ट टाइम BMW की राइड कर रहे हैं यार। गियर सिस्टम वगैरह सारा
चलते हैं, BMW की फर्स्ट राइड कर रहे हैं। तो 10 cc भाई ड्यूक चलाने में तो अजीब सा लगता है, बट फेयरिंग है तो हमारे को फेयरिंग की आदत है पूरी की पूरी। तो चलो तो फेयरिंग की तो हमारे पास खुद के पास फेयरिंग है, तो कोई दिक्कत नहीं होती इसके अंदर। बाकी यार फर्स्ट टाइम चला रहे हैं तो पावर वगैरह तो देखो 310 cc है, क्या शानदार पावर दे रही है यार। लेन कटिंग इसकी शानदार है। क्या गजब की कटिंग है यार इस बाइक की, शानदार मस्त एकदम। मतलब यूँ खिंच रही है यार गजब। इस पे भी दिल आ रहा है, मतलब हर बाइक पे दिल आ जाता है यार। ये देखो मीटर देखो कैसे खिंच रहा है इसका पूरा का पूरा एकदम। सो यूँ जा रही है सटाक से। बाकी पावर का ये देखो पीछे वाली सीट पे बैठ के भगा रहा है बंदा। बाकी मेरे को सबसे मस्त लगी इस बाइक की कटिंग, एकदम शानदार, मतलब एकदम प्यारी कटिंग है। चेक करो पावर देखो यार, फिर बत्ती आ गई। चलो ओपन भी हो गई बत्ती। गाइस अब चल रहे हैं अपन 390 पे, 390 चलाते हैं वापस। तो इमरान भाई ने लेट कर दिया, उनकी क्या गोप्रो की बैटरी डाउन हो गई पूरी। चलते हैं, पहले वो थोड़ा ज्ञान दे लें BMW के बारे में। ये 390 वो BMW हो जाएगी, ट्रैक रेस कर देंगे अगर आपको अच्छा लगे तो ट्रैक रेस का बना सकते हैं। गाइस वापस आ चुके हैं अपन लोग BMW पे। कटिंग पे दिल आ गया, वो वाइब्रेशन हो रहा है यार इससे, मतलब मोबाइल होल्डर के कारण। गाइस पहुंचने वाले हैं अपन लोग जलमहल। बाकी मेरे को एंगल ऑफ व्यू का पता नहीं पड़ रहा है BMW पे कैसा क्या आ रहा है, तो एडिटिंग करेंगे तब जाके पता पड़ेगा कैसा क्या व्यू आ रहा है। चलते हैं, जलमहल आने वाला है अपने, जलमहल करेंगे थोड़े फोटो वगैरह शूट। एक अलग ही फील आ रही है इसको चलाने। ये गड्ढे जा रहे के सारे। कहाँ है? नवीन नहीं आएगा आज? और भैया आज सारे आ गए हैं। ये देखो गाइस, पूरी मतलब राइड ऐसे कर रहा है। गाइस पूरी ऑफ रोडिंग चल रही है इधर।
हाँ ये भाई ये पीछे का बंदा सबकी गाड़ियां बंद कर रहा है। ये देखो फिर से बंद कर गया ये। ये मरेगा साला आज मेरे से ये बंदा। क्या है तुम्हारी चाबी लेके भागूंगा मैं। तुम रुक जाओ इस बार। ये मतलब जब से गाड़ियां बंद किए जा रहा है ये लौंडा। देखना ये देखो फिर से बंद कर दिया जा रहा। Yes, mission complete. मजा आया। गाइस आज की हो चुकी है पूरी राइड कंप्लीट और बहुत ज़्यादा मज़ा आया आपने भाई लोगों के साथ राइड करने का। तो करते हैं आज की वीडियो को यहीं पे एंड। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।